वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नाजरीन। ये दोनों शहरों में ओल्ड सिटी न्यू सिटी में देखिए धुआंधार बारिश हुई अल्लाह की तरफ से। और अपने घर के बाहर मत निकलिए बच्चे और बड़े, कुछ ज़रूरी काम है तो निकलिए, नहीं तो बहुत परेशान हो जाएंगे। मैनुअल वगैरह ढक्कना खुले रहते हैं, उसमें गिर जाएंगे और बहुत जानी नुकसान हो सकता है। बारिश अभी 2 दिन तक है, स्कूल को छुट्टियां दे दिया गया है। अ, और इसको कैमरे में कैद किया है अपने राजेंद्र नगर के क्राइम रिपोर्टर ठाकुर साहब ने। आइए देखिए।